होता है ना कुछ लोगों के साथ, बातें ना मिले, आंखें ना मिले, दिल के ओटीपी मिल जाते हैं, जिनसे शायद रोज आपकी बात भी ना हो। दिन महीने साल बीत जाए लेकिन मुलाकात ना हो। पर अब क्या कीजिएगा, दिल के ओटीपी मिल जाए तो बाकी कुछ मिले ना मिले की फर्क पैंदा है।